ऐसी रहस्यमयी आवाज़ है जिसे सुनकर आप भी डर जाओगे। यह आवाज़ भूत या स्पिरिट की नहीं है। यह आवाज़ पैसिफिक ओशन से रिकॉर्ड की गई है। यह आवाज़ कुछ इस तरह से सुनाई देती है। इस आवाज़ को 1997 में अल्ट्रा लो फ्रिक्वेंसी वाले हाइड्रोफोन द्वारा रिकॉर्ड की गई थी। इस साउंड से रिलेटेड बहुत सी थ्योरीज बताई गई है, लेकिन इस साउंड से रिलेटेड कोई भी क्रीचर या मॉन्स्टर आज तक नहीं दिखा है। अर्थ साइंस टीवी को फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वाली वीडियो में।